बरसात का सीजन ऑलमोस्ट आ गया है और साथ में कफ कोल्ड और ब्लॉक नोज भी। चाहे बच्चे हो या बड़े, सबको प्रॉब्लम होती है। इसीलिए मैं लेकर आई हूँ स्टीम वेपोराइजर। इसमें आपको डिफरेंट कलर भी अवेलेबल है जो सिर्फ 1 मिनट में स्टीम रेडी करता है। बस पानी डालो और तुरंत रिलीफ पाओ। इसमें आपको 3 टाइप ऑफ कप मिल जाते हैं, कोल्ड, कफ और ब्लॉक नोज। कोई भी प्रॉब्लम हो आपको रिलीफ मिलेगा ही। सेफ है, इजी टू यूज है और घर के हर मेंबर के लिए परफेक्ट होने वाला है। और आप स्किन केयर करते हो तो फेस स्टीम भी कर सकते हो। अगर आप मानसून में हेल्दी रहना चाहते हो तो इसे जरूर ट्राई करना। लिंक के लिए कमेंट करना और ऐसे यूजफुल मानसून प्रोडक्ट के लिए फॉलो करना मत भूलना।